हेलो एवरीवन, वेलकम टू पैरामेडिकल विज्ञान। आज का हमारा टॉपिक है कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल क्या होता है उसको हम एनिमेशन की हेल्प से समझेंगे। उसके दौरान क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसी कैसी होती हैं, बिल्कुल आपको एनिमेशन की हेल्प से एक चीज़ समझा दूंगा। और साथ साथ आपका जो कार्डियक साइकिल के अलावा आपके जो हार्ट साउंड्स होते हैं, जैसे कि आपके लाइक दिस, आपके जो हार्ट साउंड्स होती हैं उनको सुनेंगे, उनको समझेंगे, कौन कौन सी हार्ट साउंड्स होती हैं, एडिशनल हार्ट साउंड्स कौन सी होती हैं, S3 S4 लाइक, और आपके मर्मर्स क्या होते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें हम आज के लेक्चर में कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम कार्डियक साइकिल से। कार्डियक साइकिल के मैं आपको दो डेफिनेशन बताता हूँ। कार्डियक साइकिल देखिए क्या होता है। देखिए, द कार्डियक साइकिल इज अ पीरियड फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ वन हार्ट बीट टू द पीरियड ऑफ बिगिनिंग ऑफ नेक्स्ट वन। तो एक हार्ट बीट से नेक्स्ट हार्ट बीट के बीच का जो टाइम होता है उसको हम कार्डियक साइकिल बोलते हैं। या फिर इसको हम और डेफिनेशन से कैसे समझ सकते हैं, सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स दैट अकर्स ड्यूरिंग वन कंप्लीट हार्ट बीट encompasses both systole and diastole relaxation of the heart chambers। तो यानी कि क्या है, आपके एक हार्ट बीट के दौरान, आपके एक हार्ट बीट के दौरान क्या क्या चीज़ें हो रही हैं आपके हार्ट चैम्बर्स के अंदर। ठीक है, जैसे कि आपका सिस्टोल होता है, आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है, आपका हार्ट रिलैक्स करता है। तो उस दौरान क्या क्या चीज़ें होती हैं, वो क्या होता है, आपका कार्डियक साइकिल होता है। उसमें जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स होते हैं। ओके, तो ये होती है हमारी कार्डियक साइकिल। ड्यूरेशन ऑफ कार्डियक साइकिल, ड्यूरेशन कितनी होती है हमारी कार्डियक साइकिल की, टोटल ड्यूरेशन कितनी होती है 0.8 सेकेंड। तो हार्ट रेट कितना होता है हमारा 72 बीट्स पर मिनट। आपको पता है कि आपकी नॉर्मल आपकी जो एवरेज होती है हार्ट बीट कितनी होती है, 60 से 100 होती है नॉर्मली, लेकिन हम उसको एक एवरेज मान के चलते हैं 72 बीट्स पर मिनट। तो इससे हम निकालेंगे कैसे हमारा 0.8 सेकेंड कैसे आया उसको देख लेते हैं हम। एक बीट में कितने होते हैं 60, इसको डिवाइड करेंगे हम, आपका एक बीट निकाल रहे हैं इसमें हम। तो एक मिनट में आपके कितने सेकंड्स होते हैं, 60 सेकंड होते हैं, 60 लिख लिया। इसको डिवाइड करा हमने किससे, 72 से। ठीक है, तो इसको डिवाइड करने के बाद क्या आएगा आपका आंसर, ये 0.8 आ जाएगा। ओके, तो ये क्या होती है हमारी कार्डियक साइकिल होती है इतने टाइम की, 0.8 सेकंड की। ओके, तो कार्डियक साइकिल इतने टाइम की आपकी होती है। आपके कितने, एक बीट को कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, 0.8 सेकेंड्स। अब देखिए फेजेस ऑफ कार्डियक साइकिल। आपके जो कार्डियक साइकिल होती है इसके दौरान 0.8 सेकंड जो है ये आपके इनमें होगा क्या क्या, चाहे क्या क्या फेजेस आते हैं इसके अंदर। इसमें आता है आपका आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन, जिसको हम बोलते हैं आर्टेरियल सिस्टोल, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकुलर इजेक्शन, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन और वेंट्रिकुलर फिलिंग या फिर वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो ये 5 फेजेस होते हैं जिस आपके कार्डियक साइकिल के दौरान। ओके, इन फेजेस को हम एक एक करके अच्छे से समझ लेते हैं। इससे पहले हम समझते हैं एक बार सिस्टोल और डायस्टोल। ये दो आपकी टर्म्स होती हैं, सिस्टोल और डायस्टोल की क्या होती हैं, इनको समझ लेते हैं। सिस्टोल देखिए क्या है, हार्ट मसल्स कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, यानी कि हमारी जो हार्ट की मसल्स हैं वो कैसी कर रही हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं, सिकुड़ रही हैं, हमारे हार्ट के चैम्बर्स सिकुड़ रहे हैं। ठीक है, और डायस्टोल मतलब क्या होता है, हार्ट मसल्स रिलैक्स कर रही हैं, यानी कि रिलैक्सेशन होता है। ठीक है, तो आपकी जो सिकुड़ी हुई थी वो अब रिलैक्स होंगी। ओके, रिलैक्स होंगी तो फिलिंग होगी, उसके अंदर कुछ आ सकता है, कॉन्ट्रैक्ट होगा तो उसमें से कुछ निकलेगा बाहर। ठीक है, आप नॉर्मली जनरली ये मान के चलो। अब हम देखते हैं क्या, ये देखिए ये हमारा हार्ट है, हमारे हार्ट के 4 चैम्बर्स हम बनाते हैं। ये हमारा हार्ट है, इसके अंदर 4 चैम्बर्स होते हैं, 1 2 3 4। इनके क्या क्या नाम होते हैं, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। ओके, ये ऊपर से हमारी क्या आ गई, IVC और SVC, सुपीरियर वेना केवा और इन्फीरियर वेना केवा। ओके, ये आपकी है पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी वेन कितनी होती है, 4 होती हैं। आपके दोनों के दोनों लंग्स से आपके क्या लेके आएंगी, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आएंगे लेफ्ट एट्रियम तक। ओके, और आपकी ये क्या है, ये होती है हमारी पल्मोनरी आर्टरी, जो कि राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके कहाँ जाती है, आपके लंग्स तक लेके जाती है। और आपकी ये क्या होती है, ये होती है हमारी एओर्टा, लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या करती है, हमारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसको पूरी बॉडी में ट्रांसफर करने का काम करती है। ओके, तो ये हमारा हार्ट का जनरल आपका डायग्राम हो गया। ये क्या है, हमारा वॉल है, आपको दिख रहा है बीच में ब्लैक लाइन, ये क्या है, हमारी वॉल्स हैं, 1 2 3 4। आपकी ये जो ये वाली वॉल्स होती हैं ये आपकी कैसी होती हैं, AV वॉल्स होती हैं, ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड। और ये कैसी होती हैं, हमारी सेमिल्यूनर वॉल्व होती हैं, या फिर आपकी ये आपकी पल्मोनरी वॉल्व और आपकी एओर्टिक वॉल्व होती हैं। ओके, ये आपका जनरल डायग्राम हो गया। अब इसको समझते हैं, इसके बाद हम इसके एनिमेशन के हेल्प से इसको समझेंगे। तो ये देखिए आपका जो ब्लड है वो आपका सुपीरियर वेना केवा से, इन्फीरियर वेना केवा से, पल्मोनरी वेन से, आपको येलो कलर से दिख रहा होगा, ये क्या है, हमारा ब्लड है। ठीक है, ये ब्लड क्या होगा, इनसे आएगा हमारे एट्रिया के अंदर। एट्रिया यानी कि दोनों के दोनों एट्रियम को मिला के क्या बोल देंगे, आपका एट्रिया।
ठीक है, राइट एट्रियम लेफ्ट एट्रियम दोनों मिला के कंबाइन होकर क्या हो जाएगा, एट्रिया हो जाएगा, इसमें ब्लड आ गया। ठीक है, अब ये जो ब्लड आएगा इसके बाद क्या होगा, हमारा आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन का सबसे पहला फेज हमारा चालू हो जाएगा, इसको हम क्या बोलते हैं, आर्टेरियल सिस्टोल बोलते हैं। तो ये हमारा स्टार्ट हो जाएगा। अब इसके दौरान क्या होगा कि आपके जो हार्ट की मसल्स है ना कॉन्ट्रैक्ट करना चालू करेंगी। कॉन्ट्रैक्ट आपके ग्रीन तरह से आपको एरो दिख रहा होगा, ये क्या कर रही है, कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं इसको। अब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे इसको, ठीक है, जिसकी वजह से आपका ब्लड जो होगा वो एट्रियम से निकल के वेंट्रिकल में चले जाए। ठीक, द कार्डियक साइकिल बिगिन विद द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द एट्रिया। तो दोनों के दोनों एट्रियम जो हैं वो क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करना चालू करेंगे, जैसे हमारी कार्डियक साइकिल स्टार्ट होती है। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट्स फोर्सिंग ब्लड इनटू द वेंट्रिकल्स थ्रू ओपन एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड। तो एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे जिससे क्या होगा, हमारा जो ब्लड होगा वो फोर्सफुली कहाँ पे जाएगा, हमारे वेंट्रिकल्स में जाएगा। कैसे जाएगा, हमारी ये जो एवी वॉल्स हैं इधर आपकी ओपन हो गई, पहले क्लोज थी ऐसे, अब क्या हो गई, ये ओपन हो गई है दोनों की दोनों। ओके, ये ओपन हो गई, ठीक है, ताकि आपका जो ब्लड है वो इसमें आ जाए हमारे वेंट्रिकल्स के अंदर। और जब ब्लड आता है ना, कितना परसेंट आता है, ये फर्स्ट फेज में आपका 70 to 80% ब्लड आएगा। ओके, पूरा नहीं आता, 70 to 80% ब्लड आता है। दिस फेज हेल्प्स कंप्लीट द फिलिंग्स ऑफ वेंट्रिकल्स। तो इस फेज में क्या होगा, आपका वेंट्रिकल्स में जो ब्लड होगा वो अच्छे से फिल हो जाएगा। नेक्स्ट इसका फेज आता है हमारा आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। आइसोवॉल्यूमेट्रिक, आइसो मतलब सेम, वॉल्यूमेट्रिक मतलब वॉल्यूम। तो आपका वॉल्यूम जो होगा उसमें आपका सेम होगा, कॉन्ट्रैक्शन तो होगा लेकिन आपका वॉल्यूम चेंज नहीं होगा ब्लड का। ब्लड के वॉल्यूम की बात हो रही है इस फेज के अंदर, ठीक है, इसको समझिए। इसमें क्या होगा, हमारी हार्ट की जो वेंट्रिकल्स हैं आपके क्या करेंगे, ये आपके कॉन्ट्रैक्ट करना चालू करेंगी। ठीक है, आपके कॉन्ट्रैक्ट करना चालू करेंगे। वेंट्रिकल्स बिगिन टू कॉन्ट्रैक्ट इंक्रीजिंग प्रेशर। तो आपका वेंट्रिकल्स के अंदर क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा, जिसकी वजह से आपका जो प्रेशर होगा इसकी वॉल्स पे बढ़ेगा। ठीक है, सिर्फ अभी प्रेशर बढ़ रहा है। ठीक है, अभी ये वॉल्स आपकी ओपन नहीं हो रही हैं, अभी आपकी वॉल्स होकर ओपन होकर अंदर नहीं जा रही हैं, इसके अंदर सिर्फ प्रेशर बना रही हैं। प्रेशर क्यों क्रिएट कर रही हैं, क्योंकि आपकी ये क्या है, इधर आर्टरी है, ये भी आपकी आर्टरी है। आपको पता होगा कि आर्टरीज में जो क्या होता है, प्रेशर ज़्यादा होता है। ठीक है, लेकिन अभी वेंट्रिकल्स में क्या है, प्रेशर कम है। तो अपना प्रेशर क्रिएट कर रही है कॉन्ट्रैक्ट कर करके, ताकि इसका जो प्रेशर होगा ना वो इसके प्रेशर से बराबर हो जाए या फिर इससे ज़्यादा हो जाए। ठीक है, ताकि आपका ये वॉल्व ओपन होके इसमें ब्लड जो हो वो फोर्सफुली जाए। ठीक है, क्योंकि आयोटा तो आपकी सबसे बड़ी आर्टरी है, तो आर्टरी सबसे बड़ी आर्टरी, कितना ज़्यादा प्रेशर होगा इसमें। ठीक है, तो उससे भी ज़्यादा प्रेशर इसको क्रिएट करना पड़ेगा ताकि आपका ब्लड फिर इसमें जा पाए, वरना ब्लड तो आपका बैक हो सकता है ना, बैक फ्लो हो सकता है। तो इसके लिए क्या कर रहा है, प्रेशर क्रिएट कर रहा है। ऑल हार्ट वॉल्व्स आर क्लोज्ड प्रिवेंटिंग ब्लड बैक फ्लो। तो इस दौरान क्या है, हमारा सारे के सारे हार्ट वॉल्व्स क्या हैं, क्लोज हैं। ठीक है, आपके ऊपर वाले वॉल्स भी क्लोज हैं, नीचे वाले वॉल्स भी क्लोज हैं, सारे हार्ट आपके वॉल्स जो हैं वो क्लोज हैं। वॉल्यूम ऑफ ब्लड रिमेन्स कॉन्स्टेंट एज प्रेशर इंक्रीजेस। तो इसमें क्या है, वॉल्यूम ऑफ ब्लड आपका कांस्टेंट रहेगा, सेम रहेगा। ठीक है, लेकिन आपका प्रेशर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्शन की वजह से किसी चीज़ को दबाते हैं तो प्रेशर बढ़ता है ना उसका। ठीक है, तो उसका प्रेशर बढ़ रहा है, आपका प्रेशर। ओके, फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट फेज आता है जो कि होता है हमारा वेंट्रिकुलर इजेक्शन। इजेक्ट कर देना, बाहर निकाल देना। ठीक है, इजेक्ट होगा इसमें। अब देखो क्या होता है इसमें इजेक्शन में, आपका जो ब्लड था वो कहाँ आ गया, अब इसमें पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के थ्रू आपका ट्रांसफर हो गया। इधर से आपका गया लंग्स में, इधर से आपका गया पूरी बॉडी में। ठीक है, ब्लड हमारा आ गया। प्रेशर इन द वेंट्रिकल्स एक्सीड्स दैट इन द आर्टरीज लीडिंग टू द ओपनिंग ऑफ सेमील्यूनर वॉल्व्स, पल्मोनरी वॉल्व एंड एओर्टिक वॉल्व्स। तो आपको मैंने बोला था कि प्रेशर बढ़ा रहे हैं, वो प्रेशर बढ़ा रहे हैं ताकि आपकी वॉल्स ओपन हो और आपका ब्लड जो होगा वो आगे ट्रांसफर हो। ठीक है, तो इसमें हो गया आपके दोनों वॉल्स, आपकी ये सेमील्यूनर वॉल्व जो है वो दोनों की दोनों ओपन हो गई हैं, इसमें ओपन हो गई ना, आपका ब्लड इसमें आ गया। ठीक है, क्यों, आपके इस दौरान क्या हुआ कि प्रेशर जो है इसका वेंट्रिकल्स का बढ़ गया इनके प्रेशर से, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्शन हुआ इसमें। ब्लड इज फोर्सफुली इजेक्टेड इनटू द पल्मोनरी आर्टरी एंड आयोटा। तो ब्लड क्या है इसमें फोर्सफुली इजेक्ट करा गया, छोड़ा गया किसमें, हमारी पल्मोनरी आर्टरी में और हमारी आयोटा में। देन इसके बाद क्या हुआ, हमारा आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। अब देखो दोबारा आपके वॉल्स क्या हो गए, क्लोज हो गए हैं। ठीक है, दोनों के दोनों वॉल्स क्या हैं अभी भी, अब दोबारा क्लोज हो गए हैं। अब इसको समझते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक। इसमें वॉल्यूम आपका सेम रहेगा लेकिन आपका क्या हो रहा है, रिलैक्सेशन होगा। ठीक है, किसका रिलैक्सेशन होगा, वेंट्रिकल्स का। अभी कॉन्ट्रैक्शन हुआ था ना, ठीक है, ताकि आपका ब्लड छोड़ा जाए पल्मोनरी आर्टरी और आयोटा में। अब क्या होगा, रिलैक्सेशन होगा। ठीक है, रिलैक्स हुआ, वेंट्रिकल्स रिलैक्स्ड एंड प्रेशर ड्रॉप्स
वेंट्रिकल्स रिलैक्स होंगे, वेंट्रिकल्स का जो प्रेशर होगा वो धीरे धीरे कम होने लगेगा। ऑल हार्ट वॉल्स आर क्लोज्ड अगेन प्रिवेंटिंग ब्लड बैक फ्लो। ठीक है, तो आपका जो हार्ट के वॉल्स हैं दोबारा क्लोज हो गए और आपका जो ब्लड का बैक फ्लो होगा उसको रोक दिया उन्होंने क्लोज होके। ठीक है, वॉल्स, आपके वॉल्स का काम ही यही होता है बेसिकली कि वो आपका ब्लड जो होगा वो वापस ना जाए। ठीक है, प्रीवियस वाले चैम्बर्स में। नो चेंज इन द वॉल्यूम ऑफ ब्लड इन द वेंट्रिकल्स। तो ब्लड के जो आपके वेंट्रिकल्स के जो ब्लड होगा उसके वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं होगा इस दौरान। ठीक है, फिर अब क्या हुआ, वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी, डायस्टोल। अब ऊपर वाले आपके वॉल्स थे दोबारा ओपन हो गए हैं। ठीक है, वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी जिसको हम बोलते हैं वेंट्रिकुलर डायस्टोल। डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन, और भी ज़्यादा रिलैक्स होगा। अब रिलैक्स होगा तो क्या होगा, उसमें कोई चीज़ आती है, मैंने स्टार्टिंग में बोला था कुछ चीज़ आ रही है उसमें, तो आपका ये रिलैक्स होगा। ठीक है, रिलैक्स होगा और ये आपका रिमेनिंग जो ब्लड था इस दौरान क्या होगा, वेंट्रिकल्स में आएगा और आपका सुपीरियर वेना केवा, इंफीरियर वेना केवा, पल्मोनरी आर्टरी से आपका ब्लड आना चालू हो जाएगा और इसके बाद आपका नेक्स्ट फेज चालू हो जाता है आपके कार्डियक साइकिल का। ओके, तो इस दौरान क्या होता है उसको देख लेते हैं हम। वेंट्रिकल्स रिलैक्स्ड एंड ब्लड फ्लोज फ्रॉम एट्रिया टू द वेंट्रिकल्स थ्रू ओपन एंट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड। ठीक है, ट्राइकस्पिड और मिट्रल बाइकस्पिड दोनों एक ही नाम है उसके। तो वेंट्रिकल्स में रिलैक्स हो रहे हैं, ब्लड का फ्लो आपका होगा एट्रिया से वेंट्रिकल्स के अंदर, आपका एवी वॉल्व इसमें ओपन हो गया है। ठीक है, ब्लड इधर से इधर भी आ गया, एवी वॉल्व आपके ओपन भी हो गए हैं। मोस्ट ऑफ द फिलिंग्स अकर्स पैसिवली इनिशियली विद द रिमाइंडर अकरिंग ड्यूरिंग आर्ट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, आर्ट्रियल सिस्टोल। ठीक है, तो काफ़ी सारी इसकी फिलिंग जो थी 70 to 80% वो तो पहले ही हो गई थी। ठीक है, अब रिमेनिंग आपकी इधर अभी हो रही है। ओके, तो ये होता है आपके 5 फेजेस आपके कार्डियक साइकिल के। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा, इतना समझ में आ गया होगा तो लाइक कर देना। ओके, अब हम देखते हैं इसको टाइम ड्यूरेशन फॉर ईच फेजेस ऑफ कार्डियक साइकिल। वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है लेकिन आपको समझ जाओगे तो भूलोगे नहीं अच्छे से। ठीक है, बिल्कुल भूलोगे ही नहीं जिंदगी पर। टाइम ड्यूरेशन, टाइम कितना लग रहा है आपके टोटल कार्डियक साइकिल में, कितना लगता है 0.8 सेकंड। अब 0.8 सेकंड में 5 फेजेस जो हैं उसमें कौन से फेज में कितना टाइम लगा उसको देख लेते हैं हम। सबसे पहले आता था हमारा एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन जिसको हम बोलते हैं एट्रियल सिस्टोल, इसमें कितना टाइम लगा 0.1 सेकंड्स। वॉल्यूमेट्रिक आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में कितना लगा 0.03 सेकंड्स। वेंट्रिकुलर इजेक्शन में कितना लगा 3 सेकंड्स, आपका 0.3 सेकंड्स। और आपका आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में कितना लगा 0.03 सेकंड्स। और आपका वेंट्रिकुलर फिलिंग में या फिर वेंट्रिकुलर डायस्टोल में कितना लगा आपका 0.4 सेकंड। ओके, तो इसको टोटल करेंगे हम तो आपका कितना आ जाएगा 0.8 सेकंड, जो कि क्या होता है हमारा ड्यूरेशन होती है हमारे कार्डियक साइकिल की। ओके, तो आपको ये भी पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए भी ये। ओके, अब हम देखते हैं हार्ट साउंड्स। हमारे हार्ट के कौन कौन सी साउंड्स होती हैं उसको देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल, आपको जब स्टेथोस्कोप से जब सुनते हैं ना आपके पेशेंट के चेस्ट पे लगा के, तो आपको कुछ इस तरीके की साउंड आती है। ये जो आपने साउंड सुनी अभी, ये क्या है हमारी लब डब लब डब लब डब, ये हमारी साउंड हो रही है। ठीक है, ये हमारे हार्ट की साउंड है कार्डियक साइकिल के दौरान। तो उस साउंड्स को क्या होते हैं इसको देख लेते हैं। हार्ट साउंड्स आल्सो नोन एज कार्डियक साउंड्स आर द नॉइसेस जनरेटेड बाय द बीटिंग हार्ट बीट। ठीक है, बीटिंग हार्ट एंड रिजल्टेंट फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू द हार्ट चैम्बर्स एंड वॉल्व्स। तो आपका हार्ट साउंड को कार्डियक साउंड ही बोलेंगे। एक तो आपका ये पॉइंट है, ये नॉइसेस होती हैं जो कि जनरेट होती हैं हमारे हार्ट के बीट होने से, और साथ साथ आपका जो ब्लड का फ्लो हो रहा है उसके थ्रू आपके जो थोड़ी सी आपको वो जो आती है ना साउंड ब्लड के फ्लो की आती है आपके हार्ट के चैम्बर्स के अंदर, जो आपका ब्लड फ्लो हो रहा है, आपके वॉल्स ओपन क्लोज हो रही हैं, उन सब से आपकी क्या होती है आपकी साउंड जनरेट होती है, हार्ट साउंड जिसको हम बोलते हैं। टाइप्स देख लेते हैं हम हार्ट साउंड के। हमारे हार्ट साउंड के कितने टाइप्स होते हैं, तो इधर आपको दिख रहा होगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम में कुछ इस तरीके की आपकी वेव्स होती हैं ना, जनरेट होती हैं। आपने देखा होगा ईसीजी में, इसके बाद में पढ़ाऊंगा आपको ईसीजी भी, कि ईसीजी की रिपोर्ट कैसे पढ़ोगे ये सब। ठीक है, तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम में आपका आता है ये सारी इस तरीके की वेव्स बनती हैं। PQRST आपके 5 होती हैं, PQRST। तो हर एक फेज के साथ 5 फेज थे, 5 ही वेव्स होती हैं आपकी PQRST। तो हर एक फेज पे आपकी एक एक खिंचती चली जाती है वो। ठीक है, तो उसको समझाऊंगा तो मैं बताऊंगा। इधर आपके P हो गया, फिर Q R S, फिर लास्ट में आपका T। ओके, तो आपकी 4 आपकी होती हैं साउंड्स, S4 S1 S2 और S3। ठीक है, आपकी 4 साउंड होती हैं जिसमें कि आपको 2 साउंड जो होती हैं बहुत नॉर्मली होती हैं। तो टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड में सबसे पहला आता है हमारा लब डब। ठीक है, दीज साउंड्स रिजल्ट फ्रॉम द क्लोजिंग ऑफ हार्ट वॉल्व्स ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल। तो हार्ट वॉल्व जब क्लोज होती हैं उसकी वजह से आपकी जो साउंड जनरेट होती है उसको हम क्या बोलते हैं लब डब। लब एक साउंड,
तब एक साउंड। ठीक है, इन दोनों के दौरान क्या होगा, आपकी हार्ट की जो वॉल्स होंगी वो क्लोज होती हैं। सबसे पहले साउंड हम देखते हैं, सुनते आपकी जो है वो क्या है, हमारी S1 होती है, ये वाली आपकी S1। यह कैसी होती है, लब होती है। दिस इज द फर्स्ट साउंड हर्ड इन द कार्डिक साइकिल एंड इज कॉज्ड बाय द क्लोजर ऑफ AV वॉल्स। ठीक है, तो जब AV वॉल्स आपके क्लोज होते हैं, ठीक है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दौरान, तो आपके क्या होती है, S1 आपकी फर्स्ट हार्ट साउंड जनरेट होती है। इट सिग्निफाइज द बिगिनिंग ऑफ सिस्टोल। तो आपका ये क्या बताता है कि आपका सिस्टोल जो है वो चालू हो गया है। सिस्टोल मतलब कॉन्ट्रैक्शन हार्ट का, आपका जो एट्रिया है उसका कॉन्ट्रैक्शन हुआ है। एंड मार्क्स द ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। और उसके बाद क्या होगा, आपका वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होना शुरुआत हो जाएगी, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होना उसका शुरुआत हो जाएगी, ठीक है, उसकी। देन इसके बाद आता है हमारा सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड जिसको हम बोलते हैं S2 आपकी ये है S2। ठीक है, दिस इज द सेकंड साउंड हर्ड इन द कार्डिक साइकिल एंड इज कॉज्ड बाय द क्लोजर ऑफ सेमील्यूनर वॉल्व। तो आपके जब सेमील्यूनर वॉल्व होते हैं, नीचे के पल्मोनरी वॉल्व और आपकी आयोटिक वॉल्व, जब वो क्लोज होंगे तब कौन सी साउंड आएगी, हमारी S2 आएगी, जिसको हम बोलते हैं डब। ठीक है, इट सिग्निफाइज द एंड ऑफ सिस्टोल। ये क्या बता रहा है कि जो आपका सिस्टोल था, जो कॉन्ट्रैक्शन था, वो खत्म हो गया है। एंड मार्क्स द ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। साथ साथ क्या हो रहा है, आपका वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन की शुरुआत हो रही है, वेंट्रिकुलर रिलैक्स करना चालू कर रहे हैं। ओके, तो ये होते हैं हमारे दो हार्ट साउंड जो कि नॉर्मली होती हैं। इसके अलावा कुछ एडिशनल हार्ट साउंड्स भी होती हैं, उसको देख लेते हैं हम। दो एडिशनल आपकी हार्ट साउंड्स होती हैं, S3 और आपकी S4, जो कि आपको इधर दिख रही होंगी, S3 और आपकी बिल्कुल शुरुआत में आपकी S4, या फिर S3 के बाद कुछ जगह आपको डायग्राम से मिलेगा, लेकिन आपकी मेन S1 से ही पहले होती है वो। ठीक, तो उसको देख लेते हैं। थर्ड हार्ट साउंड क्या होती है, दिस इज एन एडिशनल साउंड दैट कैन समटाइम्स बी हर्ड इन यंग इंडिविजुअल्स। जो बच्चे होते हैं उनमें देखने को नॉर्मली मिल जाती है, या फिर एथलीट्स में भी आपको नॉर्मली देखने को मिल जाएगी। एंड इज एसोसिएटेड विद रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग्स विद अर्ली डायस्टोल। तो आपका किससे जुड़ा होता है ये, आपके वेंट्रिकुलर फिलिंग्स जो हो रही है वो तेजी से हो रही है, ठीक है, अर्ली डायस्टोल के दौरान। तो वेंट्रिकल्स जो फिल होते हैं ना, हमारे वेंट्रिकल्स फिल हो रहे हैं, ब्लड उसमें आ रहा है, तो आपका काफी ज्यादा तेजी से हो रहा है। ठीक, फिर नेक्स्ट इसके बाद आता है हमारा फोर्थ हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड, दिस इज एडिशनल, एक एडिशनल साउंड और है ये, दैट कैन समटाइम्स बी हर्ड एंड इज एसोसिएटेड विद द आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन अगेंस्ट अ स्टिफ वेंट्रिकल ड्यूरिंग लेट डायस्टोल। तो एक एडिशनल साउंड होती है ये आपको नॉर्मली सुनने को नहीं मिलती। अगर आपके वेंट्रिकल स्टिफ हो जाते हैं, थोड़े से हार्ड हो जाते हैं, उनमें ऐठन आ जाती है, तो क्या होता है, जिसकी वजह से आपकी ये फोर्थ हार्ट साउंड जनरेट होने लग जाती है। तो इसके दौरान क्या होता है, नॉर्मली नहीं होता, पेशेंट को कोई ना कोई हार्ट की दिक्कत होती है, ठीक है, जिनको हम बाद में पैथोलॉजी में कवर कर लेंगे। ओके, तो ये आपकी फोर्थ आपकी चार जो हैं हार्ट साउंड्स होती हैं। इसके बाद एक टर्म आती है आपकी मरमर। मरमर देखिए क्या होता है, ठीक है, आगे ये लगा तो कितने मुरा बन जाएगा। ठीक है, तो मरमर देखो क्या होता है, जैसे ये जो आपने साउंड सुनी है कैसी है, मरमर है, थोड़ी गड़बड़ाहट सी साउंड है, नॉर्मल एज कंपेयर टू नॉर्मली साउंड। ठीक है, तो मरमर क्या है, एबनॉर्मल साउंड होती है दैट कैन बी हर्ड ड्यूरिंग द कार्डिक साइकिल। कार्डिक साइकिल के दौरान जो एबनॉर्मल साउंड जनरेट होती है उसको मरमर कहते हैं हम। इट इंडिकेट्स सम फॉर्म ऑफ एबनॉर्मलिटी और डिसरप्शन इन द नॉर्मल फंक्शन ऑफ द हार्ट। तो ये क्या बताता है कि आपका जो हार्ट है उसमें कोई एबनॉर्मलिटी आ गई है, या फिर उसमें कोई डिसरप्शन हो गया है, या जिसकी वजह से आपका हार्ट का जो फ्लो है वो अच्छे से नहीं हो पा रहा है, हार्ट के चैम्बर्स अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्सेशन नहीं कर पा रहे, या फिर उनमें ऐठन आ गई है, उनके वॉल्स में दिक्कत हो गई है, काफ़ी सारे तरीके की दिक्कत हो सकती है हार्ट में, तो बतरी दिक्कतें होती हैं। ठीक है, तो ये इसकी वजह से क्या होता है, आपका मरमर जनरेट होता है। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का लेक्चर कार्डिक साइकिल के बारे में, हार्ट साउंड्स के बारे में। आई होप कि आपको समझ में आया होगा वीडियो से, आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। तो वीडियो को लाइक करना, अपना प्यारा से कमेंट कर देना, और अपने क्लासमेट्स के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करना। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लो, अब तो कर ही लो, ठीक है, जल्दी से 1 लाख क्रॉस करवाओ। ओके, तो मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।